बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, अज एक फिर खदमाबाद TV ने वसात तुसानी खिदमत हाज़र हाँ। नाज़रीन, जी कल वीडियो दसी सी उसने तुसें दसिया सी कि एक स्पैशल जदीद किस्म की मशीन सी जो ट्रैक्टर ने अगे लाई सी जिसी वैपर आख्या जाना, उस नाल कटाई होनी पी सी। काफ़ी स्पीडा च कपना पिया सी। एक नवी मशीन आई है, एक जिद्दत तुस आखी सकने, जी कि सिर्फ एक बंदा उसकी ऑपरेट करी सकना। और ये भाई होर लाइव है, अगर तुसें कैमरा मैन तुसें दसन पिछे इसकी कटाई करनी पी है। ये भी काफ़ी अच्छी और साफ सुथरी कटाई करनी पी है। ट्रैक्टर के मुकाबले नाल है तो स्लो है, लेकिन अगर बंदे के मुकाबले ने तक जाए 2-3 बंदे आसानी नाल ये कम करी सकने हैं। और बड़ी है भी आसान जी है, जिसले तुम समझी कि एक मोटरसाइकिल चलाने में बिल्कुल छोटा जैसा पीटर इंजन है। दसो जी थोड़े जे इसकी जिसले स्टार्ट कर सकते थोड़ी जी दसनी तुसें इसकी। और किसी किस्म ना कोई खराबा नहीं करनी है, कोई गंद बलावा है और परूनी शरूनी या कोई बिच बूटी है तो भी इसकी प्रॉब्लम नहीं होनी है। इन्होंने कणक तो माशाल्लाह बड़ी सोहनी साफ ही है। इन्होंने एक भाई है ना, बस ठीक है तुम उधर ये इन्होंने छोटे भाई है ना जेडे नाल गड्डियां बनने जाने, और एक चाचा जान न ये करने पिछे नालों नाल गड्डियां बनने जाने पे एक कटाई करने जाने। तकरीबन 1.5 लीटर पेट्रोल पेना इसने च है। जने मसरूफ सन, अगर अस चाहने से कि थोड़ी जी करन इन्होंने मुलाकात करी तो थोड़े जे को पुछकछ करा कितनी एक तेज़ कपनी क्या हिसाब किताब होना इस मशीन ना। जी नाजरीन, ये थी एक जदीद कटाई नी मशीन तुसांगे दसी है। इन्हों को पूछा इन्होंने रावलपिंडी राजा बाजार से तकरीबन 15-18 हज़ार नहीं मुख्तलिफ प्राइस नहीं असल इन्हें आंदी है। तकरीबन 18 हज़ार नी मशीन है। लीटर तक पेट्रोल पेना इसनी टैंकी लीटर तकरीबन 1 कनाल एक कप्पी होनी है। लेकिन गड्डियां तुम बदी बनिया पे, लेकिन दूए लफ्ज़ों अगर तक्या जाए तो इंसान ने मुकाबले काफ़ी तेज़ कटाई करनी है। ऐसी नाजरीन अज ने वीडियो एक नवी मशीन तुसें दसी, कोशिश करसा इस तो अलावा भी अगर कोई असांगी कणक कपने मशीन लभी या कोई जदीद मशीन लभी तुसांगी उस नाल भी इंट्रोड्यूस करासा। हुण तुसां को लोग इंसान इजाज़त बहुत जल्द एक नवी वीडियो नाल तुसें खिदमत पेश होसा। तब तक दियो इजाज़त, खुदा हाफिज़।